हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में आपको बताऊंगा लेटर ए का उच्चारण। अगर आपने उच्चारण करना सीख लिया तो अंग्रेजी आपके लिए हलवा हो जाएगा। यानी किसी भी वर्ड को आप अच्छे से रीड कर पाइएगा और अच्छे से उसका उच्चारण निकाल पाइएगा क्या होता है। अंग्रेजी पढ़ने के लिए उच्चारण करना बहुत ही बड़ा रोल होता है। अगर उच्चारण करना सीख लिया तो आप अंग्रेजी पढ़ने सीख जाएगा। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर के लास्ट तक देखिएगा। मैं इसमें बताऊंगा लेटर ए का उच्चारण। ए से लेकर के जार तक सभी लेटर का उच्चारण बताओ। इसलिए अभी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ली, क्योंकि आपको अब मैंने ठान ही लिया अंग्रेजी बुक पढ़ने के लिए सिखा ही दूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आइए बताते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्या है। ओ का उच्चारण क्या क्या होता है। ए से कभी ओ भी होता है और ए से आ भी होता है, ए भी होता है और ए अ भी होता है, ए भी होता है और अ भी होता है। तो सभी उच्चारण को आपको देखना है शुरू से लेकर के लास्ट तक। तो देखिए सबसे पहले क्या है, जब ए के बाद एक अक्षर छोड़कर ई हो, जब ए के बाद एक अक्षर छोड़कर ई हो तो ए का उच्चारण ए होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे मैंने क्या कहा, जब एक अक्षर छोड़ के बाद ए के बाद एक अक्षर छोड़ के, जैसे ए है एक अक्षर छोड़ दिए उसके बाद फिर क्या आता है, ई आता हो, तो ए का उच्चारण क्या होगा, अ होगा। ए का उच्चारण ए होगा। जैसे देखिए कैम, CME कैम, इसको क्या पढ़ते हैं, कैम। ऐसे आप हिंदी में लिखिएगा तो कैम क्या बन गया, कैम। उसी प्रकार यहाँ देखिए क्या, GME गेम नहीं पढ़ना, इसको क्या पढ़ना, गेम पढ़ना, गेम क्या बन गया, गेम। इसी प्रकार यहाँ पे क्या है, नेमे है, नेमे नहीं है, नेम है, क्या है, नेम। इसको क्या पढ़ना है, नेम। क्या पढ़ना है, नेम। यहाँ पे क्या उसका उच्चारण क्या होगा, ए हो रहा है। यहाँ पर भी देखिए ए है, ए के बाद एक अक्षर है, एक अक्षर को छोड़ के क्या आया, ई आया है, तो उसका उच्चारण ए होता है। जैसे फैम, इसको क्या पढ़ेंगे, फैम। क्या पढ़ना है, फैम। उसी प्रकार यहाँ देखिए क्या है, सैम, गेब, गेट, ब्लेम, हेग, फेट, ब्लेड, RAT रेट, लेट, रेट, हेट, स्लेट। तो आइए देखते हैं इसका दूसरा उच्चारण ए का क्या होता है। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए। तो आइए अगला रूल देख ही लेते हैं। देखिए अगला रूल में क्या कहता है, जब ए के बाद आर हो, जब ए के बाद आर हो और आर के बाद, किसके बाद, आर के बाद ई हो तो ए का आवाज ए अ होता है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या बोले, जब ए के बाद आर हो, ए के बाद क्या हो, आर हो। यहाँ पे देखिए आर है और आर के बाद ई हो तो ई का उच्चारण क्या होता, ए अ होता। क्या होता, ए अ होता है। जैसे कि आप एग्जाम्पल से देख सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे क्या है, केयर, क्या है, केयर, केरे नहीं, केयर। इसको क्या पढ़ना, केयर, केयर, केयर। क्या पढ़ना है, केयर, केयर। हेयर, क्या पढ़ना, हेयर, हेयर, हेयर। डेयर, क्या पढ़ना है, डेयर, डेयर। उसी प्रकार फेयर, शेयर और मेयर। अभी तक आपने दो रूल सीख लिए, तो तीसरा रूल देखिए, आइए देखते हैं। अब देखिए क्या था, जब दो कॉन्सोनेंट के बीच, क्या चीज़ के बीच, दो कॉन्सोनेंट के बीच, यानी व्यंजन, व्यंजन, व्यंजन जिसको बोलते हैं, ए ई आई ओ को छोड़ के व्यंजन के बीच में ए आता हो और दूसरे कॉन्सोनेंट के बाद ई ना हो तो, ई नहीं हो तो ए का आवाज ए होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं। इसको क्या पढ़ना, फाट नहीं, इसको क्या पढ़ते हैं, फेट, फेट, रेट। इसको क्या पढ़ना है, रेट, रेट, शेड, हेड, डेड, बेट, मेट, चेट, केट। तो आपको ये उच्चारण ध्यान से देखना, तभी आप अच्छे से बुक पढ़ने के लिए सीख पाइएगा। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट रूल क्या कहती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ दोस्त लाइक कर दीजिए इस वीडियो को। आइए अगला रूल देखते हैं। तो देखिए क्या था अगला रूल, जब ए के बाद, किसके बाद, ए के बाद डबल एल आता हो तो ए का उच्चारण औ होता है। जैसे कि आप देखिए बी, बॉल, BALL, क्या पढ़ेंगे इसको, बॉल, बॉल। उसी प्रकार यहाँ क्या, टॉल, टाल नहीं पढ़ना आपको, टॉल पढ़ना, टॉल, हॉल, क्या पढ़ना, हॉल। उसी प्रकार मॉल, काल नहीं, कॉल, सॉल। तो उसके बाद देखिए अगला रूल क्या कहता है। अगला रूल में देखिए, जब किसी वर्ड के अंत में, जब किसी वर्ड के अंत में AR, AL, ANT, ANC हो तो ए का आवाज़ यानी उच्चारण
अ होता है। जैसे आप यहाँ पे एग्जाम्पल की सहायता से देख लेते हैं। पिलर, देखिए ए आर है, तो यहाँ पे ए आर आ रहा है, ए आर। पिलर, रेगुलर, इसमें भी देखिए ए आर आ रहा है, रेगुलर। नॉर्मल, ए एल आया, यहाँ देखिए ए एल है तो ए एल है। नॉर्मल, इंटरनल, ए एल इसमें भी आया, इंटरनल। अर्बन, ए एन, टर्बन। असिस्टेंट, टॉलरेंस और बिगर। तो आइए अब देखते हैं लास्ट रूल क्या कहते हैं। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। तो आइए अगला और लास्ट रूल बताते हैं एक आवाज़ क्या होता है। तो देखिए यहाँ क्या है, कुछ ऐसे वर्ड है, यानी कुछ ऐसे वर्ड है जिसका उच्चारण आ होता है, इसका कोई खास रूल नहीं होता है। इसे हम सभी प्रैक्टिस के जरिए ही सीखते हैं। हम सभी जितने भी है सब प्रैक्टिस करिएगा तो आप सीख पाइएगा। इस प्रकार का जब भी आपके पास वर्ड आएगा तो आप इसको उच्चारण कर पाइएगा। जैसे देखिए आस्क, बास्क, उसका उच्चारण क्या होता है, आ होता है। क्या बोले थे, आस्क, आ होता है, तो क्या है, आस्क, बास्क, कास्क और टास्क। मार्क, बार, कार, स्टार। यार्ड, हार्ड, फार, क्लास। काट, बाड, यार्ड, मार। बार्क, डार्क, मार्क, शार्क। तो आशा करते फ्रेंड ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी सीख सके। अब आपको हमेशा इस बोर्ड पे पढ़ाऊँगा। अब बिना फेशियल वीडियो आपको हमेशा मिलता रहेगा। सभी वर्ड का उच्चारण मैं बताऊँ, ए से जेड तक सभी लेटर का उच्चारण आपको बताऊँगा। अच्छे से आप अंग्रेजी सीख पाइएगा और अंग्रेजी पढ़ने के लिए अच्छे से सीख पाइएगा। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में।